you will be heat on. Okay. Okay. So recording is in progress. So in case due to technical issue, if you leave the meeting or if you happen to quit the meeting, don't worry, parents. This recorded video will be made available to you in your blocks. Okay. So once again, I apologize for the delay in starting the meeting. Now, without taking much of your time, I'll hand over to Ms. Ragini. She will take over. Yes. Team, please take up. Okay. Thank you, sister. Good morning, parents and sister. Ragini this side from NTAP. Dear parents, first of all, we are very sorry for the inconvenience you faced. We value your time. So we are very sorry for that. There were some technical issues. That's why the meeting is delayed. So further, I request Amit sir to start the meeting. Amit sir, please. Yes, sir. So, good morning, parents. This is Amit from NTAP Infotech. Yeah, so parents, as you all know, that the school has introduced a new software system that will help the school and as well as the parents also. Yeah, is my voice is audible to you all? Yeah, it's audible. It's audible. Okay. So there is two ways that you can use the software. One is the like the browser based. It is an advice that you may put your mic onto the mute status. Otherwise, the parents will not be able to get what I'm saying. Okay, so there is two ways that you can use the software. That one is the browser version. Like the that you can use it from the desktop or the laptop, and one is the mobile app for making the things more handy. We also have the mobile app. So first I will just show you the how you can use it by the desktop or the laptop version. Okay, so I will just share my screen. Now you are able to see the screen. May I continue? Okay, so this is the URL hchsita.campussoft.net. You need to enter this directly into the address bar. ये आपको गूगल पे सर्च नहीं करना है, ये डायरेक्टली आपको एड्रेस बार में एंटर करना है. ऊपर जहां पर वेबसाइट सर्च करते हैं, यू नीड टू एंटर दिस यूआरएल इनटू डायरेक्टली इनटू द एड्रेस बार. सो व्हेन यू एंटर दिस यूआरएल यू विल गेट दिस पेज. आई विल जस्ट रिफ्रेश द पेज आल्सो. यू विल गेट दिस पेज. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, वन इज फॉर स्कूल वेबसाइट एंड अदर इज फॉर द ईआरपी लॉगिन. So when you click onto the ERP login, so another page will be open. Ek naya page open hoga that I will also share. So this is called the login page. So now you have to enter the user ID and password. Ek user ID password aapko school ki taraf se mila hoga. Wo aapko yahan pe enter karna hai. Hi. User ID आपको प्रणाम समझते, password उसमें आपको check कर देते, एक अंदर है हाँ, तो sister उधर पड़ती है, मेरी नहीं कुछ लिख पाता, कौन सा baby? वो brown अचिलाउ तो नहीं, वो अभी इसमें डाला है ना campus के अंदर, change हुआ, आया उसमें बात, वो जिला ना, dear parents, I request you to please mute yourself, please. So now you have to enter the user ID and password. So when you enter the user ID and password, so you will get this page. Okay.
Parents, please do not unmute yourself till the process, this session is into the process. I will ask all the questions. I will try to resolve all your issues, but please keep yourself into the mute status. So this is the dashboard of the software where you will able to see the attendance. Like this is the attendance. Jab school mein attendance physically start hogi. So then you will be able to see that how many days a student is present, absent, half day, leave and holiday. So you will get the graph also. A graph ka bifurcation yahan pe aapko show hoga. So into the bottom, you will find few of the things like the news and circular, assignment. Assignment is like the homework and projects or any kind of the things. And event list. Koi events agar school mein hone ko hai, to wo aapko yahan pe show hoga. Event list mein koi homework assign kiya gaya hai, wo yahan pe show hoga. कोई न्यूज अपडेट कोई करी गई है स्कूल से, कोई न्यूज है, कोई सर्कुलर है, वो आपको बॉटम में शो होगा. इनटू द लेफ्ट टॉप यू विल फाइंड माय प्रोफाइल ऑप्शन. सो यू विल बी फाइंड दैट स्टूडेंट नेम विल बी देयर. सो व्हेन यू क्लिक ऑन टू द स्टूडेंट नेम, सॉरी यू नीड टू क्लिक ऑन टू माय प्रोफाइल. So this is the, you can see the, my profile here. You as like you can change few of the things, few of the details. As like you will find one edit option is there. Ek edit ka option hai yahan pe. Aap click karke apni qualification, organization, designation and mainly the mobile number as the principal ma'am just told us. So you can edit your mobile number also. You just need to click on to the edit and you can change your number. This is just for the father also and mother. And after updating this number, you can just click on to the update. Okay, so this is the प्रोसेस जहां से आप अपना मोबाइल नंबर और अपनी कुछ इंफॉर्मेशन को अपडेट कर सकते हैं. एंड चेंज पासवर्ड का ऑप्शन भी वहीं पे अवेलेबल है. अगर आपको अपना पासवर्ड चेंज करना है तो आप माय प्रोफाइल पे क्लिक करके यहां से चेंज पासवर्ड का ऑप्शन है. यू कैन चेंज योर पासवर्ड ऑल्सो. And there is one dashboard option is available. It's like आप किसी भी field के अगर enter कर चुके हैं and now you need to get back to the dashboard. So you need to click onto the dashboard. So ये आपको dashboard पे ले आएगा. And next is personal. There is some personal details. It's like the my profile what I have just shown you. Calendar. This is the school calendar. If it is anything is going to into the school, if it is any holiday or anything, so you can check into this calendar option. One personal diary option is also available. Into this you will get any kind of remark. These are the four or five types of groups. If as like this is the physical diary where the teachers are used to enter the remarks, so they can, parents will be able to see this. So this is just as the same, this is just the virtual diary. Teachers can remark into this. Teachers ko koi bhi remark agar student ko dena hai तो वो यहाँ पे दे सकते हैं. और आप ऊपर से ग्रुप सेलेक्ट करेंगे और अगर उसमें से हेलो सर सर यस यस होल्ड ऑन. सम पेरेंट्स आर फाइंडिंग डिफिकल्ट टू जॉइन ऑडियो. मे बी दे आर स्ट्रगलिंग वेयर टू क्लिक. नो इट्स क्वाइट क्लियर बट सम ऑफ देम आर स्ट्रगलिंग. दे आर रिपीटेडली सेंडिंग मैसेज. प्लीज गाइड देम. दे नीड टू क्लिक ऑन टू द बटन वेयर इट इज रिटन आइदर वाईफाई और मोबाइल डेटा. नो they need okay. to click and join. Some of them are finding difficult. If you can help them, please help them. Okay. If you are unable to click to the audio, I think there is no option to, while you will be able to join, it is not going to ask you whether you are going to join with the camera or the, it by default it will let you join by the audio also. Okay, now they are able to hear. In between, yes. You speak in Hindi, okay? Okay. Speak in Hindi. And then that part where parents can
edit their mobile number. Please, parents, all those who are present here, please make sure it is mandatory that you give both father's and mother's number. Okay? It is mandatory that you need to give both a number. If in some of your WhatsApp profile, if mother's name is missing, please enter that also. So whatever correction you have to make, please make it today itself. Thank you. Go ahead. Sir, I would like to add one more point in that. Dear parents, forget password is linked with father's mobile number. So kindly update your number, father's mobile number as well to use the forget password option. Ragini, say that again in Hindi. In Hindi, okay. Whichever number is in handy with them, no? Whichever number is handy with them, it can be father's number or mother's number or child's number. Whichever number is handy with them, that number let them give in father's place, okay? Okay, sister. Parents, आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर अपडेट करना है तो हमारा जो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन आप मोबाइल ऐप पे देखते हैं तो उस फैसिलिटी को यूज करने के लिए आप फादर्स मोबाइल नंबर में अपना जो नंबर आप यूज करते हैं अपडेटेड नंबर वो वहाँ पे प्लीज एंटर कर दीजिएगा सो यू कैन आप यूज कर सकते हो वो फैसिलिटी फॉरगेट पासवर्ड की. ठीक है. कोई रिमार्क कोई कमेंट देना चाहते हैं तो वो यहाँ से दे सकते हैं. ऊपर आप 4 or 5 टाइप के ग्रुप्स आपको मिलते हैं. कोई अचीवमेंट है स्टूडेंट का, कोई क्लास टीचर रिमार्क है, कोई डिसिप्लिन ब्रेक किया है, कोई जनरल ऑब्जर्वेशन है एंड सब्जेक्ट टीचर रिमार्क. सो आपको यहाँ पे रिमार्क का प्रिव्यू मिलेगा और एक ऑप्शन आपको मिलेगा कि टीचर ने जो भी रिमार्क दिया है उसके अगेंस्ट में आप उस पर रिप्लाई भी कर सकते हैं. ओके, सो यही यूज है पर्सनल डायरी का. देन एक स्टाफ डायरेक्टरी का ऑप्शन है. इनटू द स्टाफ डायरेक्टरी यू विल बी आपको यहाँ पे शो होगा कि कौन सी किस आपके स्टूडेंट को कौन सा सब्जेक्ट कौन सी टीचर यहाँ पे पढ़ाते हैं तो वो आपको यहाँ पे शो होगा. यहाँ पे क्लास टीचर का नेम शो हो रहा है और सेम सब्जेक्ट नेम के आगे स्टाफ का नेम भी शो हो रहा है. तो इससे आपको पता चलता है कि कौन सी टीचर किस सब्जेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल है. नेक्स्ट ऑप्शन एक आता है लीव एप्लीकेशन का. लीव एप्लीकेशन में एक ऑप्शन है कि आप ऑनलाइन लीव अप्लाई कर सकते हैं. एक अप्लाई का ऑप्शन है यहाँ पे. फ्रॉम डेट टू डेट का ऑप्शन है. इज लाइक टूडे इज 5 सो इफ आई वॉन्ट मुझे अगर 7 तारीख का लीव अप्लाई करना है तो मुझे रीजन डालना है, फ्रॉम डेट टू डेट डालना है और अप्लाई पे क्लिक करना है. जैसे ही मैं अप्लाई पे क्लिक सेव पे क्लिक करूंगा सो ये मेरी रिक्वेस्ट मेरी क्लास टीचर के पास चला जाएगी और उनको वहाँ पे ऑप्शन है कि वो उसको रिजेक्ट या अप्रूव कर सकते हैं. जैसे ही वो स्टेटस आपका अप्रूव या रिजेक्ट करेंगे आपको स्टेटस में और अगर उन्होंने कोई रिमार्क डाला है तो वो आपको यहाँ पे इसमें शो होगा. फीडबैक का एक ऑप्शन है कि यहाँ पर आपको फीडबैक अगर एज लाइक स्कूल में कोई और कोई लाइक दी एज लाइक देर इज यहाँ पर एक फीडबैक दिया हुआ है. कोई भी स्कूल ने अगर कोई चीज ऑर्गेनाइज करी है, कोई नई चीज इंट्रोड्यूस करी है सो वो आप अगर आपसे उस पर रिव्यू लेना चाहता है स्कूल तो आपको वो यहाँ पे ऑप्शंस मिलेंगे. एक क्वेश्चन मिलेगा, एक पैरामीटर है. पैरामीटर मींस दी ऑप्शंस, जो भी ऑप्शंस आपको स्कूल देंगे और कोई सजेशन अगर आप उसके अगेंस्ट में स्कूल को देना चाहते हैं सो आप यहाँ पे इसको सजेशन एंटर करके इसको सेव कर सकते हैं. ओके, सो ये एक ऑप्शन है कि कोई भी चीज अगर ऑर्गेनाइज हुई है स्कूल में और स्कूल उसके अगेंस्ट में रिव्यू चाहता है पेरेंट्स से कि उनको कैसा लगा तो वो यहाँ से आपसे एक कंसेंट आपका ले सकते हैं. इवेंट पार्टिसिपेंट का एक ऑप्शन है. कोई इवेंट अभी स्कूल में नहीं है, अभी स्कूल क्लोज होंगे सो जैसे ही स्कूल में कोई इवेंट्स आएंगे तो यहाँ पर आप उनके इवेंट्स को देख सकते हैं क्या इवेंट्स हैं. और कुछ इवेंट्स अगर एज लाइक कुछ अगर स्कूल अलाउ करता है कि कुछ इवेंट्स हम ऐसे कराएंगे जिसकी पार्टिसिपेशन हमें ऑनलाइन चाहिए एज लाइक दी कोई स्कूल में इवेंट होने जा रहा है और
स्कूल चाहता है कि स्टूडेंट्स जिनको भी पार्टिसिपेट करना है वो ऑनलाइन ही इसको प्रोसेस करें, अपना जो रिक्वेस्ट है वो हमें ऑनलाइन सेंड करें, तो आपको रिक्वेस्ट के लिए ऑप्शन आएगा और आप यहां से रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट नोटिफिकेशन कॉन्सेंट है। नोटिफिकेशन और कॉन्सेंट, अगर कोई नोटिफिकेशन आपको स्कूल की तरफ से दिया गया है या कोई कॉन्सेंट है, कोई चीज आपसे पूछी गई है, तो वो भी आप यहाँ से उसको एंटर कर सकते हैं। कॉन्सेंट में सिर्फ प्रोविजन इतना मिलता है कि क्वेश्चन होगा और उसमें दो चेकबॉक्स होंगे आई एग्री और आई डिसएग्री के, बस वो आपको कर सकते हैं, उससे ज्यादा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होंगे। एज लाइक जैसे फीडबैक में आप अपना सजेशन दे सकते हैं, वहां पे मल्टीपल ऑप्शन आते हैं, वो ऑप्शन इसमें अवेलेबल नहीं होंगे, ये सिर्फ डिसएग्री और एग्री का ऑप्शन है। एज लाइक स्कूल में कोई नई चीज स्कूल इंट्रोड्यूस करना चाहता है और वो पेरेंट्स का एक रिव्यू चाहते हैं, तो एक डाल देंगे कि स्कूल वांट्स टू ऐड द स्मार्ट क्लासेस, तो पेरेंट्स का क्या रिव्यू है, वहां पे एग्री और डिसएग्री का ऑप्शन होगा, तो जिससे स्कूल के पास एक डेटा होगा कि कितना पेरेंट्स इस चीज को अलाउ करते हैं कितना नहीं करते हैं, तो उस तरीके की चीजें स्कूल कंसेंट से यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट है एकेडमिक पार्ट। द वेरी जो फर्स्ट ऑप्शन है ये है असाइनमेंट और सर्कुलर्स। असाइनमेंट और होमवर्क्स के लिए हैगा ये। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको जो भी होमवर्क्स अपडेट करे गए हैं वो आपको यहां पे शो होंगे, लिस्ट आएगी होमवर्क्स की सारी। आप यहां पे डेट का फिल्टर्स यूज कर सकते हैं, सब्जेक्ट का सिलेक्शन, आपके पास सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे शो होंगे, आप सब्जेक्ट का सिलेक्शन से भी यूज कर सकते हैं। कोई भी सब्जेक्ट आपने सेलेक्ट किया अगर उसके अगेंस्ट में कोई भी होमवर्क अगर असाइंड है तो वो आपको यहाँ पे शो होगा। असेसमेंट को भी ड्रॉप करते हैं बिकॉज ये एक अलग वो है। इवेल्युएशन, इवेल्युएशन में अगर एज लाइक स्कूल में कोई भी एग्जाम हुआ है और स्कूल उस एग्जाम्स की जो रिपोर्टिंग है, like जो उसका मार्क्स है, अगर वो ऑनलाइन ही व्यू कराना चाहते हैं, जो like अभी नाउ डेज में इन टू द कोविड सिचुएशन बहुत हुआ है कि स्कूल्स में रिपोर्ट कार्ड डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुए और सब जितने भी जो लाइक द रिपोर्ट कार्ड्स हो चाहे मार्क इवेल्युएशन हो वो सब कुछ ऑनलाइन ही प्रोसेस करी गई है। सो आपको यहाँ पे एक रिपोर्ट कार्ड का ऑप्शन है, एग्जाम नेम आएगा और रिपोर्ट कार्ड आएगा, उसे आप व्यू भी कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये प्रोविजन है जहां से आप अपने स्टूडेंट्स के मार्क्स देख सकते हैं। नेक्स्ट इज एग्जाम शेड्यूल। एग्जाम शेड्यूल में आप एग्जाम की जो भी अगर कोई भी अपकमिंग एग्जाम है स्कूल में और उसका जो शेड्यूल है वो स्कूल ने शेयर किया है तो आपको यहाँ पे एग्जाम का शेड्यूल मिलेगा, किस दिन है, किस सब्जेक्ट है, किस टाइमिंग्स है, वो सब कुछ आपको यहाँ पे शो होगा। टाइम टेबल एंड सिलेबस का प्रोविजन है। अगर कोई टाइम टेबल, कोई सिलेबस अपडेट किया गया है, ऊपर आपके पास एक ड्रॉप डाउन है जहां से आप टाइम टेबल और सिलेबस को सेलेक्ट कर सकते हैं। आपने टाइम टेबल पे क्लिक किया तो कोई भी टाइम टेबल अगर उस स्पेसिफिक स्टूडेंट के लिए अपडेट किया गया है तो वो आपको यहाँ पे शो होगा, सेम एज लाइक दी सिलेबस ऑल्सो। ऑनलाइन एग्जाम को भी हम ड्रॉप करेंगे, ऑनलाइन एग्जाम एंड ऑनलाइन असेसमेंट। तो ये प्रोविजन है ऑनलाइन एग्जाम के, डायरेक्टली ऑनलाइन एग्जाम स्टूडेंट कैसे दे सकते हैं, तो ये एक अलग होगा, इसके लिए कभी हम अलग ट्रेनिंग रखेंगे क्योंकि ये अपने आप में एक 30-40 मिनट्स का सेशन है, सो अभी इसको हम नहीं करेंगे। एज लाइक द नेक्स्ट ऑप्शन इज क्वेश्चन पेपर्स। सो क्वेश्चन पेपर्स, अगर स्कूल ने कोई सैम्पल पेपर, कोई प्रीवियस ईयर पेपर्स स्टूडेंट के साथ शेयर किए हैं तो वो आपको यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, क्वेश्चन पेपर्स में ऑप्शन आएगा। नेक्स्ट ऑप्शन है मैसेजेस का, यहाँ पे इंटरनल मैसेजेस, वॉइस मैसेजेस और एसएमएस डिटेल्स। एक फर्स्ट है इंटरनल मैसेजेस। इंटरनल मैसेजेस एक्चुअली यूज है कि आप अपना टीचर्स को, जो आपकी क्लास टीचर या सब्जेक्ट टीचर हैं, अगर आपको स्टूडेंट के रिगार्डिंग कोई मैसेज उनको करना है सो आप कर सकते हैं यहाँ से।
एक कंपोज का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है, जैसे आप इंटरनल मैसेजेस पे क्लिक करते हैं, आप कंपोज पे क्लिक करते हैं, देन यू विल फाइंड एक ऑप्शन है यहाँ पे सेलेक्ट यूजर टू ऐड, जैसे इस पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक सब्जेक्ट टीचर और क्लास टीचर का टैब है। कभी भी आपको एडमिन पे मैसेज नहीं करना है बिकॉज ये बैकएंड की आईडीज हैं, आपको कोई रिप्लाई नहीं मिलेगा अगर आप एडमिन पे मैसेज करेंगे, तो आपको क्लास टीचर या सब्जेक्ट टीचर को ही सेलेक्ट करना है। मल्टीपल टीचर्स को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, मैंने एक दो सब्जेक्ट टीचर और एक क्लास टीचर को ऐड कर लिया है। सब्जेक्ट मुझे किस रिगार्डिंग बात करनी है, मैसेज बॉडी आपकी जो आपको मैसेज उनको करना है, कोई फाइल अटैचमेंट अगर आपको चेक करना है, आपको सेंड करना है टीचर्स को, तो आप यहां से उस फाइल को अटैच कर सकते हैं। फाइल का जो फॉर्मेट्स होंगे वो जेपीजी और पीडीएफ फॉर्मेट ही हैं, तो वो आप सब कुछ इस मैसेज को क्रिएट करके इनटू द लास्ट एक सेंड का ऑप्शन है, आप यहां से सेंड कर सकते हैं। इनबॉक्स में अगर कोई मैसेज अगर आपको आया है, रिप्लाई किया है किसी ने, आपने क्या सेंड करें वो आप यहां से चेक कर सकते हैं। वॉइस मैसेज स्कूल की तरफ से ही आपको अगर कोई भेजा गया है तो वॉइस मैसेज भी आप चेक कर सकते हैं। एसएमएस डिटेल में आपको वो एसएमएस मिलेंगे जो स्कूल से भेजे गए हैं, नॉट बाय द टीचर्स, स्कूल से जो आपको एसएमएस भेजे गए हैं वो आपको यहाँ पे शो होंगे। एंड माय फीस का एक ऑप्शन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको कितना फी पे करना था, कितना आपने पे कर दिया है, कितना बैलेंस है, वो एक पूरा फीस का बाइफरकेशन है यहाँ पे, और इवन आपने जो पेमेंट करी है वो किस डेट पे करी है, किस इंस्टॉलमेंट के लिए करी है, किस अमाउंट के लिए करी है, और यहाँ से आप अपना फी रिसिप्ट भी प्रिंट कर सकते हैं। तो एक ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन है, इससे आप ऑनलाइन पेमेंट अपनी कर सकते हैं। स्टार्टिंग से शो करता हूं आपको, जो भी स्टूडेंट की फी पे आपकी पेंडिंग होगी वो आपको यहां पे शो होगी। स्टूडेंट के नेम आ रहे हैं लाइक ये स्टूडेंट सिबलिंग होंगे इसलिए यहां पे नेम शो हो रहा है। आपको इंस्टॉलमेंट सेलेक्ट करनी है, आपको किस स्टूडेंट की किस कौन सी इंस्टॉलमेंट करनी है। अमाउंट आप चेंजेस नहीं कर सकते इसमें, कुछ भी जो भी है आपको उतना ही पे करना है। एक प्रोसीड का ऑप्शन है लास्ट में, मैंने क्लिक ऑन टू प्रोसीड, एक बाय डिफॉल्ट आपको एक मैसेज देगा कि इफ इट इज अमाउंट हैज बीन डिडक्टेड फ्रॉम योर अकाउंट, सो आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है। कई बार क्या होता है कि अकाउंट से कुछ थाउजेंड्स में से एक या दो ट्रांजेक्शन्स में ऐसा होता है कि आपके अकाउंट से पैसा कट जाता है, पेमेंट फेल्ड हो जाती है, तो आपको पैनिक नहीं होना है। आइदर या तो ये आप अमाउंट आपके अकाउंट में वापस आ जाएगा या ये स्कूल के अकाउंट में जाएगा, तो तब भी आपकी फ़ी पे हो ही जाएगी। स्कूल के पास भी कुछ चेक्स हैं जो वो चेक करते हैं, और अगर कोई फ़ी आई है तो उसको आपके ही स्टूडेंट के अकाउंट में क्रेडिट होगी और वो यहाँ पर अपडेट भी हो जाएगी। सो आपको सिर्फ वेट करना है अगर कुछ ऐसा होता है, अदरवाइज पेमेंट सक्सेस होगी, आपके अकाउंट से कटेगी, स्कूल के पास पहुंच जाएगी। इनटू द नेक्स्ट विंडो, इट विल आस्क यू फॉर द ईमेल आईडी एंड एड्रेस। नाउ यू हैव टू क्लिक ऑन टू पे। सो इनटू द लास्ट ये आपसे पूछेगा कि किस मोड से आपको पेमेंट करनी है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग, यूपीआई, ये सारे मोड आपके पास अवेलेबल हैं, बट भारत क्यूआर और नेट बैंकिंग और यूपीआई, इनसे अगर आप यूज़ करेंगे तो काफ़ी बेनिफिट रहेगा आपको, बिकॉज एक बहुत नॉमिनल सी कन्वीनियंस फी लगती है जो यूपीआई और नेट बैंकिंग में बहुत नॉमिनल है, दैट इज़ 15 और 16 रुपीज़,
एज लाइक आपकी स्टूडेंट की फी 5700 थी, 16 रुपीज का एक कन्वीनियंस फी लगती है, सो वो यूपीआई और नेट बैंकिंग में बहुत कम है। सो अगर आप कभी भी फी पेमेंट करने जाएं, आप लोग नेट बैंकिंग और यूपीआई यूज करें, और भारत की और भी कर सकते हैं, इसमें भी कन्वीनियंस फी बहुत कम होगा। सो ओके, आई हैव टू शेयर अगेन दिस स्क्रीन, जस्ट गिव मी वन मिनट। Yes, parents. So this is the overview of the web version and the laptop or the desktop version. Into the right top, आपको एक provision मिलता है logout का, एक bell icon है, कोई भी notification अगर school से आया है, चाहे वो homework हो, news हो, timetable upload हुआ हो, जो भी activities यहाँ पर आपके पास पहुँची हैं, वो आपको bell icon में मिलेंगी, आप उस पर click करके check कर सकते हैं। एक shortcut menu हमने दिया हुआ है यहाँ पे, option है। ये सारे ऑप्शन आपको पर्सनल और एकेडमिक के जो लेफ्ट पैनल में ऑप्शन हैं उसमें मिलते हैं, बट ये हमने शॉर्टकट दिए हुए हैं जिससे आप वहाँ पे इजीली पहुँच सके, लाइक स्टाफ डायरेक्टरी, पर्सनल डायरी, फी, स्टूडेंट डिटेल, तो ये सब ऑप्शन हमने यहाँ पे अवेलेबल हैं। सो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अगर फ्रिक्वेंट है तो फ्रिक्वेंटली आपको जाना पड़ता है इन पे। तो एक बर्थडे की एक लिस्ट आपको यहाँ पे मिलती है राइट में, बॉटम में आप क्लिक करते हैं तो कोई भी स्टूडेंट का अगर आज बर्थडे है तो वो आपको यहाँ पे शो होगा। सो ये पूरा प्रोसेस जो मैंने अभी ब्रीफ किया ये पूरा है कि आपको लैपटॉप और डेस्कटॉप से कैसे अपने स्टूडेंट्स की डिटेल्स को चेक करना है। सो क्लास थोड़ा सा भी नहीं कर, आई विल जस्ट शो यू नाउ कि आपको मोबाइल ऐप से कैसे यूज करना है। Sir, hello. Hello. Sir, before you switch to mobile application, ask yes. them if they have any doubt here. Okay. And I do not know whether you have explained to them about siblings having two accounts or three accounts, or if a staff is having a ward in the school. If you haven't, please explain that okay, also okay. to the parents. That I will and also. If they have got any queries, because I saw one or two parents raising their hands. So let them ask their doubts and then only you proceed to mobile application mode. Thank you. Okay. So parents, student ka name yahan pe show ho raha hai my profile mein. Ek Shakib, ek Aisha. So siblings agar account hai, so aapko multiple user ID aur passwords ko manage nahi karna hai. Aap sabse jo एल्डर स्टूडेंट होगा उसका यूजर आईडी पासवर्ड आपके पास आया होगा, और उसी के यूजर आईडी पासवर्ड में आपको जितने भी आपके सिबलिंग्स होंगे स्टूडेंट हैं वो सबके सबका अकाउंट आपको मिलेगा। सो अगर मुझे अभी एज लाइक अभी शाकिब की प्रोफाइल सिलेक्टेड है और मुझे आयशा पे जाना है तो आई जस्ट नीड टू क्लिक आयशा और ये प्रोफाइल जो है वो स्विच हो जाएगी। अब मुझे इस पूरी विंडो पे जो भी डिटेल्स मिलेगी वो सारी आयशा की होगी, शाकिब की नहीं होगी। मुझे टाइम टेबल आयशा की क्लास का मिलेगा, मुझे सिलेबस आयशा की क्लास का मिलेगा, होमवर्क जो आयशा को असाइन करेगा वो मिलेंगे। सो इस तरीके से आप अपने स्टूडेंट्स की प्रोफाइल को मैनेज कर सकते हैं। एंड फॉर स्टाफ, इफ स्टाफ अगर हैं और उनके स्टूडेंट अगर कोई है तो स्टाफ की लिंकिंग यहाँ पे नहीं है, आपको लॉग आउट करके ही यूज करना पड़ेगा। उसकी लिंकिंग हमने मोबाइल ऐप में दी हुई है, वो मैं भी आपको शो करूंगा कि मोबाइल ऐप में आप एक ही मोबाइल ऐप में आप उसको कैसे दो अकाउंट को या कितने भी अकाउंट को आप मेंटेन कर सकते हैं। सो टिल नाउ अगर इस ब्राउजर वर्जन या लैपटॉप डेस्कटॉप वर्जन से अगर कोई डाउट, कोई क्वेश्चन है आपका तो पेरेंट्स पूछ सकते हैं। यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ और आप पूछ सकते हैं कोई क्वेरी है तो। हेलो सर, ये पेमेंट मोड में मैं लास्ट टाइम एक सिस्टर को क्वेश्चन भेजा था। मेरा क्वेरी है, लास्ट टाइम मेरा दो वार्ड है स्कूल में,
जिसका टोटल फीस एनुअल फीस डायरेक्ट पेमेंट किया था 26,900 और 24,900 करके टोटल हो रहा था 51,800। ओके तो हमने वन टाइम में सबको क्लियर किया, लेकिन अकाउंट से जो डिडक्शन हुआ है वो है 52,380.68। तो सिस्टर से बात करके एक रागिनी मैडम से बात हुआ था मेरा, तो उन्होंने कहा पेरेंट डेस्क में लिखने के लिए, तो मैं दून के दून नहीं पाया वो कैंपस केयर पे कहाँ पे एक कंप्लेन लॉज करेगा। और अगर ये सही है डिडक्शन, इट इज अबाउट जो 500 कितना 580.68 रुपीस का था है, क्या ये टैक्स सही है? पेमेंट सर आपका जो फीस पेमेंट था वो अमाउंट क्या था? अमाउंट टोटल अमाउंट बन रहा था 51,800 दो वर्ड्स का। ओके okay. और पेमेंट तो, आपने किस मोड से करी थी सर? मैंने डेबिट कार्ड यूज किया था। हाँ सर वही मैं भी जो मैंने ब्रीफ किया कि आपको बेसिकली या तो नेट बैंकिंग, एक्चुअली क्या है डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड ये परसेंटेज बेस पे काम करते हैं, आपका जितना अमाउंट ज्यादा होगा उतना ही ये उसमें चार्ज लग जाता है। तो मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ, अभी मैं स्क्रीन पे ही हूँ, मैं आप मेरी स्क्रीन पे चेक करिएगा। सर एक सेकंड, ये जो खाता है जो टैक्स है ना ये सही है क्या? वो सही है बोलने से क्वेरी मैं समझ गया कि मैं आपको भी आप दिखा दे रहा हूँ कि इसमें होता क्या है। जी जी ठीक। This is the thing, no? Just now what sir asked, that's the same thing I am also asking the company. Yes. And you don't need to, whoever is asking question, you don't get embarrassed because this is everybody's query, okay? Even including the school wants to know the difference. So let's all of us learn this. Whatever sir is showing us now, why this variation in a debit card or credit card, in UPI, whatever. And then he will also help us. What is the nominal mode? So we can also spend a little less. Okay. So parents, don't hesitate in asking question. Okay. Please ask. Yes. So, thank you. Sir, यहाँ पर ये चार options हैं, जो five modes हैं. इसमें से मैंने अभी आपको बताया credit और debit card में क्या है, ये percentage base पे काम करते हैं. जितना आपके amount की fees payment की amount होगी, as like अगर आपने 50,000 का payment किया था, तो debit card पे अराउंड 90 पैसा या ओ आपका 0.90% और 1% के आसपास चार्ज लगता है। सो अगर आपने 50,000 पेमेंट किया 500 रुपीज चार्ज उसका बन जाता है। इसीलिए मैंने आपको बोला कि आप नेट बैंकिंग को यूज करें या फिर यूपीआई को। यूपीआई में और नेट बैंकिंग में फ्लैट चार्जेज हैं। आप 5,000 की पेमेंट करिए, आप 50,000 की, आप 1,00,000 की पेमेंट करिए, सिर्फ एक प्रोसेसिंग चीज चार्ज लगेगा 14 और ये पर जीएसटी 16 रुपीज। So, अगर आपने UPI से और सेम ऐसे नेट बैंकिंग में है, नेट बैंकिंग में 20 रुपीज का चार्ज होता है, 20 या 22 रुपीज के आसपास लगते हैं। इसमें सबसे चीपेस्ट UPI है, इसमें 16 रुपीज 50 पैसा लगेगा और नेट बैंकिंग में कुछ 22-23 रुपए लगते हैं। सो वो आप 580 रुपीज जो आपने पे करे वो डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड में उससे भी ज्यादा है। अगर आपने क्रेडिट कार्ड से किया होता तो शायद ये 500 की चार्ज की जगह पे 800 या 700 चार्ज लग जाता। तो आप उसको नहीं यूज करें इन फ्यूचर। फॉर ऑल द पेरेंट्स, नेट बैंकिंग और यूपीआई को यूज करें, इनकी कन्वीनियंस फी जो है कम है। वो जो कन्वीनियंस फी लगी है सर वो ठीक लगी होगी, क्योंकि आपने 51,000 की पेमेंट करी है तो 1% के हिसाब से वो जो 580 का चार्ज लगा है वो ठीक हैगा। सर ये 1000 मतलब कि पर 1000 1% चार्ज ऐसे है क्या? हाँ, अगर आपने 1000 की पेमेंट करी है तो उसमें 1 रुपया आपका कन्वीनियंस फी में चला जाएगा, मगर ये सिर्फ डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड में है। नेट बैंकिंग में क्या है, परसेंटेज का केस नहीं है, फ्लैट चार्जेस हैं। आप 1,000 की पेमेंट करिए, आप 1,00,000 की पेमेंट करिए, फ्लैट चार्जेस 22 रुपीज करीब नेट बैंकिंग में लगते हैं और यूपीआई में 16 रुपीज लगते हैं। So, लेकिन सर ये अच्छा होता कि पहले बताता ना कि इस मोड से पेमेंट करिए, ये तो बताया नहीं था, इसलिए हम लोग जो भी ऑप्शन मिला उसमें चला गया ना। माइट बी सर, जो पहली वर्कशॉप हुई होगी उसमें शायद मुझे पता नहीं कि बताया गया था कि नहीं, बट ये हम लोग बताते हैं क्योंकि अभी जैसे मैंने भी बताया, आपके बिना क्वेश्चन पूछे ही मैंने बताया था, क्योंकि ये जरूरी है क्योंकि इसमें चार्जेस ज्यादा लग जाते हैं। बट सॉरी अगर कोई इनकन्वीनियंस हुई है। सो बट इन फ्यूचर, फॉर फ्यूचर रेफरेंस, आप हमेशा नेट बैंकिंग या UPI का मोड यूज करें। सो आप जो एक्स्ट्रा चार्ज पे कर रहे हैं वो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी पे करने की। Okay, thank you. Because we also did not know initially.
what difference makes, you know, in all these four categories. Now that we have come to know, parents will know how to do the payment. Yes. Now, parents, if you have any other query, you please ask now with regard to this desktop mode, browser version. Then sir will proceed to mobile application. Excuse me, sir. Yes, sir. Hello. Sir, how to go for live classes? That I could not find. Ragini, is this live classes added into the school? No. There is no sir. Okay. I think school will share some links to the parent. Right, sister? Yeah. We will be having classes through Google Meet only. There will be no live class this time through application. Okay, fine. Thank you. Thank you, ma'am. Live classes will be only on Google Meet. Yes. Okay, fine. I thought that it would be through app only. Okay. Thank you, sir. Okay, sir. Thank you. Any other parent want to ask anything? हेलो एक्सक्यूज मी सर हेलो ये मेरा बच्चा क्लास 3 का है उनको क्लास कैसे करेंगे सर समझ नहीं मैं एक बार दोबारा से हेलो हाँ सर बताइए हाँ आप लोग थोड़ा सुनिए आप ये डिप्लॉयमेंट टीम है कंपनी का द्वारा ठीक है स्कूल को स्कूल में ऑनलाइन क्लासेस कैसे होगा टाइम टेबल कैसे होगा वो सब हम आपको बताएगा इसलिए हमसे स्कूल से आप जुड़ा रहने के लिए आप स्कूल का जितना भी ब्लॉक्स है एनी वन ब्लॉक में आप रहिए उसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा ठीक है टाइम टेबल्स हम लोग 7 तारीख को ऑनलाइन क्लासेस शुरू करने वाला है उसका पहले आपको हम टाइम टेबल देगा 1 वीक सिर्फ प्रैक्टिस है सीरियस क्लास आपको 15 का बाद में होगा तब तक हम लोग प्रैक्टिस करेगा जो कुछ नहीं जानता है वो एक दूसरे से सीखेगा टीचर्स आपको सिखाएगा सिर्फ ये टीम जो है अभी का आज का जो क्लासेस है ये मोबाइल एप्लीकेशन या और जो ईआरपी प्रोग्राम है वो कैसे आप लोग इस्तेमाल करना है यही आपको बता रहा है ठीक है सो इसमें आपको कोई भी डिफिकल्टीज है या क्वेरीज है वो उसको आप पूछ लीजिए उसके बाद में स्कूल का जो भी प्रोग्राम्स है वो हम आपको बताएंगे बाद में ठीक है थैंक यू सिस्टर क्लास रीओपन कब से होगा क्या क्लास रीओपन कब से होगा रनिंग क्लास रनिंग 7 ओके थैंक यू ओके ओके नाउ वी विल कंटिन्यू विद द मीटिंग सो एनी अदर पेरेंट वांट टू आस्क एनीथिंग Meeting. Sir, I think you can go ahead. Now parents may not have much doubt, but they will have a lot of doubts in mobile application, okay? Because many of them will be using that version. So you please go ahead. So, okay. Just give me 1 minute. I will just share the mobile app screen. अमित सर किसी ने चैट बॉक्स में कुछ क्वेरी की है कि हमें होली क्रॉस का एक एप्लीकेशन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं तो एक बार उसका भी सर क्लियर कर दीजिए प्लीज हाँ वो मैं भी क्लियर करूंगा हाँ थैंक यू सर Ana de ti va. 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 Ana de ti va.
नहीं नहीं हमसे अभी बात नहीं कर पाएगा, अभी तो हम लोग मीटिंग अटेंड करेगा, हमसे बात करना है तो बाद में, ठीक है? स्कूल का बारे में डिटेल्स हम आपको बाद में देंगे, अभी ओनली अबाउट मोबाइल एप्लीकेशन। सो ओके पेरेंट्स, एक ऐप आपको डाउनलोड करनी है कैंपस केयर के नेम से, आप अपने अगर आप लोग एंड्रॉइड फोन यूज कर रहे हैं तो कैंपस केयर के नाम से एक ऐप मिलेगी आपको प्ले स्टोर पे। और माथा तुले पे नहीं दुबार मारी दिशे। ओके सो कैंपस केयर के नाम से एक ऐप आपको मिलेगी प्ले स्टोर पे, या अगर आप आईफोन यूज करते हैं तो आई स्टोर से। ये ऐप आपको डाउनलोड करनी है जो भी मैंने स्क्रीन शेयर करी हुई है विद द नेम ऑफ कैंपस केयर बाय द एंटायर इंफोटेक प्राइवेट लिमिटेड। ये ऐप आपको डाउनलोड करनी है, और डाउनलोड करने के बाद ये ऐप कैसे काम करेगी ये मैं अभी शेयर कर देता हूँ। ओके अच्छा सर, ऐप्स हम लोग डाउनलोड किया उसके ऑपरेट नहीं कर पा रहा है पोर्शन ना। नहीं नहीं सर, जैसे ही आप ऐप ओपन करेंगे ये पेज आएगा आपके सामने। तो पहले मैं इसको ब्रीफ कर देता हूँ, फिर एक आपका जो भी डाउट होंगे उसको ले लेंगे। अच्छा तो ये एक ऐप, जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के बाद ये पेज है जो सबसे पहले आपके सामने आएगा। इस पेज पे आपको डालना है URL स्कूल का, hchsita.campussoft.net hchsita.campussoft.net। ओके सो ये आपको URL इसमें एंटर करना है। ओके सो ये आपको एंटर करना है, एंटर ये दिस इज दी ओनली वन टाइम एंट्री, ये आपको एक ही बार करना है, बार बार आपको नहीं करना है, ये सेव रहेगा। आपको ये एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। अगर आपका URL आपने सही एंटर किया है सो ये आपको एक कंफर्मेशन देगा कि यू हैव सेलेक्टेड होली क्रॉस हायर सीनियर सेकेंडरी स्कूल। आपको ओके पे क्लिक करना है, एंड आफ्टर दिस यूजर आईडी और पासवर्ड एंटर करने का ऑप्शन है। यहीं पे फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन भी दिया हुआ है, आप इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पूछता है। दिस फैसिलिटी इज एक्चुअली लिंक्ड विद द फादर मोबाइल नंबर। अगर आपको पासवर्ड रीसेट करना है तो आपको यहाँ पे स्टूडेंट का जो भी फादर मोबाइल नंबर में जो आपने अपडेट किया है नंबर, वही नंबर यहाँ पे एंटर करना है। अगर आप कोई और नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे तो ये मना कर देगा। इसकी वर्किंग ये है कि जैसे ही आप यहाँ पे नंबर एंटर करते हैं, सॉफ्टवेयर सर्च करता है स्टूडेंट के सारे स्टूडेंट्स की प्रोफाइल में, और जहाँ उसको वो नंबर मिलता है उसी नंबर पे वो उसी स्टूडेंट का पासवर्ड सेम नंबर पे वो एक नया पासवर्ड को सेंड करता है। ओके सो यहाँ पर आपको यूजर आईडी पासवर्ड एंटर करना है। अमित सर, आप हाँ, नीड हेल्प का जो ऑप्शन है वो भी प्लीज एक बार बता दीजिए। ठीक है, थैंक यू सर। एक नीड हेल्प का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है? ये आपको ऐप के अंदर भी मिलता है, ऐप के बाहर भी मिलता है। यहाँ से आपका URL आ गया, यूजर आईडी डालेंगे, मोबाइल नंबर, मैसेज, कोई भी इश्यूज अगर आपको मोबाइल ऐप के रिगार्डिंग अगर आ रहे हैं तो आप यहाँ से इसको सारा इंफॉर्मेशन सबमिट करके, यहाँ से सबमिट का बटन है इसको आप क्लिक कर सकते हैं। तो ये आपकी जो क्वेरी है ये हमारे पास आ जाएगी और उसको एक से दो दिन के अंदर हम लोग उसको रिजॉल्व कर देंगे। तो कोई भी इश्यूज अगर आपको ऐप के अंदर हमें आ रहा है तो आप यहाँ से अपना इंफॉर्मेशन डाल के उसको सेव करिए, या फिर एक डायरेक्ट एक ईमेल आईडी दी है, आप डायरेक्ट मेल भी कर सकते हैं parentdesk@intaib.in। ये आप एक ईमेल आईडी दी है, इस पर आप डायरेक्ट आप ईमेल कर सकते हैं हमें कुछ भी इश्यूज हैं तो।
तो यूजर आईडी और पासवर्ड एंटर करने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है और ये आपको ऐप का डैशबोर्ड, आपको डैशबोर्ड पे ले जाएगी। ये ऐप का डैशबोर्ड है, इसमें सारी चीजें आपको अलग अलग टैब्स में मिलेंगी। तो सारी चीजें आपको अलग अलग टैब्स में मिलती हैं, एज लाइक दी फर्स्ट फोर टैब्स आर रिलेटेड टू दी फीस। पहला है फीस समरी, इसमें आपका फीस समरी एक पूरा कंप्लीट समरी दिखता है, किस हेड में कितना पेमेंट थी, कितना आपने पे किया है, कितना पेंडिंग है, ये सारा आपको फी समरी में मिलता है। फी पेमेंट सेम प्रोसेस है, सेम एग्जैक्टली पेजेस भी बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे ऑनलाइन अभी मैंने ब्राउजर वर्जन में दिखाए, सेम एग्जैक्टली वही पेजेस हैं। आपको यहाँ पे क्लिक करना है, प्रोसीड करना है, अपना ईमेल आईडी और एड्रेस डालना है, फिर मोड सेलेक्ट करना है और मोड सेलेक्शन के बाद वो आपसे जो भी मोड आपने सेलेक्ट किया है उसके अगेंस्ट में आएगा। आपने नेट बैंकिंग सेलेक्ट किया है तो वो आपसे आपकी नेट बैंकिंग की डिटेल्स लेगा और नेक्स्ट पेज पे फिर ओटीपी एंड उसके बाद पेमेंट जो भी सक्सेस हो जाएगा वो आपको शो होगा। तो प्रोसेस सेम है ऑनलाइन पेमेंट का। फी पेड डिटेल्स, यहाँ पे आपने जो भी फी पे करी है वो देख सकते हैं और उसका एक प्रिंट भी ले सकते हैं, यहाँ से फी रिसिप्ट भी आप प्रिंट कर सकते हैं। फी ड्यू डिटेल, आपकी कितनी फी अभी पेंडिंग है वो आपको यहाँ पे शो होगी फी ड्यू में। एग्जाम शेड्यूल, कोई अगर एग्जाम शेड्यूल अपडेट किया गया है स्कूल की तरफ से तो वो आपको यहाँ पे एग्जाम शेड्यूल के टैब में शो होगा। एग्जाम रिपोर्ट्स, रिपोर्ट कार्ड एंड मार्क डिटेल्स, एक मार्क डिटेल्स का ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाता है। एज लाइक कुछ ऐसे एग्जाम हुए हैं जिनमें रिपोर्ट कार्ड की नीड नहीं है, एज लाइक कोई क्लास टेस्ट हुआ है या कोई यूनिट टेस्ट हुआ है और उसके मार्क्स स्कूल उसको आपको शो कराना चाहता है तो उसके लिए रिपोर्ट कार्ड तो जनरेट नहीं होगा। तो आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन दिया हुआ है एग्जाम का, जहाँ से आपको वो एग्जाम शो होंगे लाइक क्लास टेस्ट, यूनिट टेस्ट, पीरियोडिक टेस्ट, वो आप सेलेक्ट करके अपने मार्क्स को व्यू कर सकते हैं। लिस्टिंग आएगी, सब्जेक्ट के नेम आएंगे, मैक्सिमम मार्क्स, पेपर कितने मार्क्स का था और ऑब्टेंड मार्क्स कितने हैं स्टूडेंट के, वो सारे आपको यहाँ पे शो होंगे। ट्रांसपोर्ट, अगर स्कूल में ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी है तो अगर ट्रांसपोर्ट स्टूडेंट को असाइंड है तो ट्रांसपोर्ट में कुछ डिटेल्स आपको मिलती हैं ट्रांसपोर्ट टैब में, लाइक किस बस में है, उसके टाइमिंग्स क्या हैं, उस बस में जो ड्राइवर या हेल्पर डिटेल्स हैं वो क्या हैं, कोई स्कूल उस बस में कोई इंचार्ज स्कूल का टीचर कोई ट्रैवल करता है, तो वो सारे डिटेल आपको ट्रांसपोर्ट में मिल जाएंगी। नेक्स्ट टैब है अटेंडेंस का, सेम जैसा विंडो डैशबोर्ड पे ब्राउजर वर्जन के भी शो होता है, सेम लाइक यहाँ पर आपको एक मंथ सेलेक्टेड होगा और उस मंथ में कितने दिन स्टूडेंट प्रेजेंट है, हाफ डे है, एब्सेंट है, लीव है या कोई हॉलीडे है, ये सारा बाइफर्केशन आपको अटेंडेंस का यहाँ पे मिलता रहता है। लीव्स, लीव्स का ऑप्शन है यहाँ पर, ये वही ऑप्शन है जो ऑनलाइन लीव अप्लाई करने का ऑप्शन है। सो नीचे एक पेन का ऑप्शन है बॉटम में, आप पेन पे क्लिक करते हैं, फ्रॉम डेट टू डेट एंटर करनी है, किस दिन से किस दिन के लिए आपको लीव चाहिए है, उसका रीजन डाल करके सबमिट कर सकते हैं। सो ये लीव एप्लीकेशन आपकी सेंट हो जाएगी आपकी क्लास टीचर के पास। बर्थडेज, अपकमिंग बर्थडेज की लिस्ट यहाँ पे शो होती है, जो भी स्टूडेंट के बर्थडेज अपकमिंग है वो आपको यहाँ पे शो होंगे, पूरी लिस्ट शो होगी। माई प्रोफाइल, माई प्रोफाइल में आपको यहाँ पे स्टूडेंट की प्रोफाइल शो होगी, बट आपको इसमें यहाँ पे कुछ एडिटेबल नहीं मिलेगा, एज लाइक फादर मदर मोबाइल नंबर दिख रहा है बट ये एडिटेबल नहीं है। एडिट के लिए आपको डेस्कटॉप या लैपटॉप वर्जन यूज करना है और जैसा मैंने बताया था वैसे ही जाके एडिट पे क्लिक करना है, तो यहाँ पर ऑप्शन नहीं है कि आप इसको कुछ चेंज कर सकें। मैसेजेस का एक ऑप्शन है जो इंटरनल मैसेजिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर एक प्लस का ऑप्शन दिया हुआ है सब बॉटम में, अगर आपको कोई कन्वर्सेशन स्टार्ट करनी है अपनी क्लास टीचर या सब्जेक्ट टीचर के साथ तो आप प्लस पे क्लिक करेंगे। अगेन यहाँ पर एक ऐड यूजर का ऑप्शन आता है, यहाँ से अगेन आप उस पर गए तो क्लास टीचर एंड सब्जेक्ट टीचर की लिस्ट आएगी, यहाँ से आपने क्लास टीचर को सेलेक्ट करके डन का ऑप्शन है उस पर क्लिक किया एंड इनटू द लास्ट, यहाँ पर आपको अपना मैसेज टाइप करना है और दिस एरो बटन से आपको अपना मैसेज को सेंड कर देना है। तो ये आपकी जो कम्युनिकेशन है ये आपके टीचर के पास पहुंच जाएगी।
एसएमएस हिस्ट्री का ऑप्शन है, ये एसएमएस कोई भी स्कूल की तरफ से अगर आपको एसएमएस किया गया है तो उसकी हिस्ट्री आपको यहाँ पे शो होती है। माई नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन में कोई भी होमवर्क है, कोई भी किसी भी सर्कुलर है, किसी भी तरीके का अगर स्कूल की तरफ से आपको कुछ भेजा गया है तो वो आपको यहाँ पे माई नोटिफिकेशन में शो होगा। एज लाइक दिस इज एक होमवर्क है, एक पेरेंट हेल्प फाइल है, एक सर्कुलर है, तो ये सब आपको नोटिफिकेशन में शो होगा। सर्कुलर, स्कूल की तरफ से कोई सर्कुलर अगर अपडेट किया गया है तो वो आपको सर्कुलर की प्रोफाइल में शो होगा। और यहाँ पर एक आप देखते हैं एक अटैचमेंट का ऑप्शन है, तो कोई भी सेम ऐसा ही होमवर्क्स में भी होगा, ऐसे ही आपको होमवर्क्स भी शो होंगे और आपको अटैचमेंट का ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा। तो अगर कोई भी होमवर्क ऐसा आया है जिसमें कोई अटैचमेंट है, आप इस अटैचमेंट पे क्लिक करेंगे, ये फाइल आप देख भी सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। होमवर्क, अगर कोई होमवर्क असाइन किया गया तो वो होमवर्क में शो होगा। प्रोजेक्ट एंड एक्टिविटी आपको सब शो होंगी। फ्रॉम सर्कुलर टू एक्टिविटी ये सेम चीज है, सर्कुलर, प्रोजेक्ट, होमवर्क एंड एक्टिविटी, ये चारों चीजें सेम है। कोई भी चीज आपको स्कूल, एक्सक्यूज मी, यस मैम, स्टूडेंट्स आर एबल टू सी द एक्टिविटी और द असाइनमेंट assignment sent by the teacher, isn't it? Yes. Is there any provision for the students to send the activity back to the teacher? There is a provision that they can revert back to that specific homework or the project or activity. Okay, please teach that also. Okay. ओके, सो एक प्रोजेक्ट, एक होमवर्क मैं अभी सेंड करके उस पर रिवर्ट करने की प्रोसेस को शो करूंगा। सो पहले मैं इसको कंप्लीट कर लेता हूं। माय डायरी का ऑप्शन है सेम एज लाइक जैसे आई हैव जस्ट शोन यू, कि कोई भी रिमार्क्स अगर एंटर करे गए हैं स्टूडेंट्स के रिगार्डिंग, और ये सारे ग्रुप्स थे जो वहां पे भी आपको शो हो रहे थे, डिसिप्लिन, अचीवमेंट, ऑब्जर्वेशन, क्लास टीचर रिमार्क, सब्जेक्ट टीचर रिमार्क एंड वार्निंग एक्शन। अगर कोई भी रिमार्क स्टूडेंट को दिया गया है आप किसी पे भी क्लिक करके अपने रिमार्क को चेक कर सकते हैं, उस पर रिप्लाई कर सकते हैं। इवेंट्स का एक टैब दिया हुआ है जहां पे इवेंट्स आपको सारे शो होंगे। ऊपर एक मंथ का सिलेक्शन है, आप किसी भी मंथ पे क्लिक करेंगे पूरे ईयर सेशन के मंथ्स आ जाएंगे। कोई भी मंथ अगर आपने सेलेक्ट किया और अगर उस मंथ में कोई इवेंट है तो आप यहां से चेक कर सकते हैं। न्यूज इवेंट है, अगर कोई न्यूज इवेंट स्कूल में है सो वो आप चेक कर सकते हैं यहां से। सिलेबस एंड टाइम टेबल इज द सेम। टाइम टेबल या सिलेबस कोई अपडेट किया गया है वो आपको इन टैब्स में मिलेगा। एक माय टीचर्स का टैब है जो वहां पे एक स्टाफ डायरेक्टरी थी कि आपको पता चलता है कि कौन टीचर क्लास टीचर है, कौन सब्जेक्ट टीचर है। सो यहां से आपको क्लास टीचर शो हो रही है और सब्जेक्ट टीचर पे क्लिक करते हैं तो सब्जेक्ट टीचर शो हो रहे हैं। सो आप इसको चेक कर सकते हैं। हेल्प का ऑप्शन सेम वही ऑप्शन है जो मैंने भी आपको बाहर से दिखाया था कि आप अपनी इंफॉर्मेशन डाल करके कोई भी आपको इश्यूज आते हैं मोबाइल ऐप के रिगार्डिंग तो उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। ऊपर अगर आप देख रहे हैं तो स्टूडेंट का नेम शो हो रहा है, जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो जो भी अगर सिबलिंग्स होंगे वो आप यहां से स्विच कर सकते हैं। इट मींस अकाउंट एक ही रहेगा बट उस अकाउंट के अंदर आपके पास जितने भी जो भी यूजर हैं वो सारे रहेंगे और उस अकाउंट को आप स्विच कर सकते हैं। अभी हमने शाकिब को सेलेक्ट किया हुआ था, मुझे दूसरा स्टूडेंट सेलेक्ट करना है तो मैंने दूसरा स्टूडेंट को सेलेक्ट कर लिया। अब मुझे यहाँ पे जो भी डिटेल्स मिलेगी, फी पेड, फी समरी, अटेंडेंस, होमवर्क, डायरी, जो भी मेरे फीचर्स हैं वो सारे मुझे इस स्टूडेंट के अकॉर्डिंगली शो होंगे। इसी के लेफ्ट टॉप में एक बार का ऑप्शन आता है तो इसमें एक सिबलिंग का ऑप्शन आएगा, आप यहां से भी क्लिक करके अपने सिबलिंग्स को चेक कर सकते हैं और किसी भी अकाउंट को सेलेक्ट कर सकते हैं।
एकेडमिक सेशन का एक ऑप्शन दिया हुआ है, इन फ्यूचर जब इसमें मल्टीपल सेशंस हो जाएंगे तब आप यहां से, अगर आपको प्रीवियस कोई किसी सेशन में जाकर कुछ चेक करना है तो आप यहां से कर सकते हैं। लॉगिन डिवाइसेस पे आप क्लिक करते हैं तो ये बताता है कि आपका जो लॉगिन है वो कितने डिवाइसेस पे लॉगिन है। करंटली अभी मेरे ही फोन पे लॉगिन है तो इसलिए वो शो कर रहा है। अदर अकाउंट एंड ऐड अकाउंट का ऑप्शन है, ये है स्टाफ के लिए। सिबलिंग्स को तो आप ऐसे मैनेज कर लेंगे, वो ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट में शो होगा। बट अगर इफ लाइक कोई स्टाफ है और उनका बच्चा जो है सेम ही स्कूल में है तो उनको क्या करना है, उनको ऐड अकाउंट पे क्लिक करना है और ये आपको रिडायरेक्ट करेगा बिल्कुल एकदम पीछे वाले पेज पे। सो अगेन आपको सेम URL एंटर करना है। सेम URL एंटर करके एज लाइक अगर आपने फर्स्टली स्टाफ के लॉगिन से लॉगिन कर लिया है, अब आपको स्टाफ के लॉगिन में जाकर के ऐड अकाउंट पे जाना है। ऐड अकाउंट पे जैसे ही जाएंगे ये विंडो आएगी, यहाँ पर आपको सेम वही URL डालना है और स्टूडेंट का यूजर ID पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपका अदर अकाउंट का ऑप्शन है। एक बार आपको ऐड अकाउंट में जाके पहले आपको अकाउंट ऐड करना है, फिर उसमें नेक्स्ट टाइम से हमेशा आपको अदर अकाउंट में जाना है। अब जैसे ही अदर अकाउंट में जाएंगे अगर कोई ऐड अकाउंट एडिड है तो वो आपको यहाँ पे शो होगा और फिर आप उस अकाउंट को स्विच कर सकते हैं। कॉन्टेक्ट अस, ये भी सेम वही ऑप्शन है। आप अपना ID, मोबाइल नंबर, मैसेज डाल के सबमिट करिए, ये हमारे तक पहुंचेगा। और नीचे एक चेंज पासवर्ड का और इनेबल फिंगरप्रिंट का ऑप्शन है, इसे आप इनेबल कर सकते हैं। चेंज पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, ये ओल्ड पासवर्ड पूछेगा, न्यू पासवर्ड पूछेगा, कंफर्म पासवर्ड करना पड़ेगा, एंड देन चेंज पे क्लिक करके आप इसको अपने पासवर्ड को अपडेट कर सकते हैं। URL सर है hchsita.campusof.net। मैं इसको भी चैट बॉक्स में ड्रॉप कर दे रहा हूँ, तो आप वहाँ से ड्रॉप कर दीजिएगा। हाँ, आप वहाँ से ले लीजिएगा। तो पेरेंट्स कोई क्वेश्चंस हैं तो आस्क कर सकते हैं। रागिनी, इसमें अलाउड टू सबमिट का ऑप्शन अवेलेबल है? सर, एज इफ नाउ दिस ऑप्शन इज नॉट अवेलेबल, बट आई विल ऐड इट। ओके, ओके, सो प्रिंसिपल मैम, व्हाट इज द, देयर इज सम प्रोविजंस दैट इज अप टू द स्कूल्स कंसेंट। सो करंटली देयर इज नो प्रोविजन टू सबमिट द होमवर्क फ्रॉम द स्टूडेंट्स एंड, सो बट वी विल ट्राई टू ऐड इट इनटू द नेक्स्ट वीक। सो आफ्टर द नेक्स्ट वीक स्टूडेंट्स विल एबल टू सबमिट द होमवर्क ऑनलाइन। Either they, okay, you are using the desktop version or either they are using the mobile app also. So Achha, like, hello. Excuse me, sir. Yes. ये जो आपका user ID में किसका, मतलब अपना parents का नाम देना है ना, मतलब? No. आपके पास मैम user ID password school से आया होगा, नहीं आया होगा तो आप अपनी class की जो class teacher है एक बार उनसे contact कर लीजिएगा, आपको user ID password मिल जाएगा। अच्छा हाँ, थैंक यू मैम। यूजर आईडी में आपको अपना एडमिशन नंबर एंटर करना है विथ इंक्लूडिंग पी। आपके बच्चे का जो भी एडमिशन नंबर है, सपोज इट इज H008, ओके, उसके आगे आपको पी लगाना है, PH008। ये आपका यूजर आईडी है जो आपको मैसेज के थ्रू मिला भी होगा। चेक करता है। अच्छा मैडम, ये आपका URL का नाम उसको बताने से दिखता, ये URL डालने से भी नहीं होता? नहीं, URL सर एंटर आप गलत कर रहे होंगे। मैं अभी URL दोबारा से, एक मिनट आपको स्क्रीन पे प्रीव्यू कर देता हूँ, जस्ट गिव मी। मैं पहले आपको चैट बॉक्स में ड्रॉप कर रहा हूँ। मैंने अभी अभी ड्रॉप बॉक्स में जो है आपका ये URL को शेयर किया है, आप इसको डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। चैट बॉक्स में किया आपने? हाँ, बाकी मैं अभी स्क्रीन पे भी शेयर कर रहा हूँ, एक मिनट। मुझको
ओके सो अभी आपको एक वर्ड टेक्स्ट फाइल दिख रही होगी जिसमें यूआरएल आ रहा है, तो ऊपर ये यूआरएल है और नीचे जो है वो एक हमारी पेरेंट की आईडी है, तो ये यूआरएल आपको डालना है hchsita.campussoft.net। ये नीचे का जो पेरेंट एड्रेस ऑफ ईएनटी डॉट इन ये तो जरूरी नहीं है, ये इसका अभी कोई नीड नहीं है, कोई इशू आपको आता है तब यूज कर सकते हैं। ओके सर वन मोर क्वेश्चन, ये एचआरएल डालने से भी ओपन नहीं हो पाता है, उसका क्या रीजन है? नहीं सर कोई रीजन नहीं है, आपको डालने में कहीं पे डॉट में प्रॉब्लम हो रही है या कहीं पे स्पेस आ रहा है, अगर ये आप यूआरएल एंटर करेंगे तो ये ओपन होगा ही होगा। डॉट कैंपस एस ओ एफ कैंपस सॉफ्ट, एक बार वेरीफाई करने से पहले आप जब आप वहां पे एक वेरीफाई का ऑप्शन आता है उससे पहले आप एक बार पूरा चेक कर लीजिए कि जो आप एंटर कर रहे हैं वो ठीक है या नहीं। देखो लकी पहले से ना पहले ठीक होते कुछ अच्छे। ओके हो गया, यूजर आईडी जो यूजर नेम तो जो स्कूल से दिया वही होगा शायद। हां वही होगा। ओके तो पेरेंट्स यहां पर आपके पास एक अटैचमेंट का ऑप्शन आता है फ्रॉम द नेक्स्ट वीक, यहीं पर एक आपको एक अटैचमेंट ऐड करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा, इसको हम जल्दी ऐड कराने की कोशिश करेंगे। तो यहीं से आप अपने होमवर्क्स को पहले आप डाउनलोड करेंगे और यहीं पर जहां पर एक शेयरिंग का ऑप्शन आ रहा है यहीं पर आपको एक ऐड फाइल करने का ऑप्शन मिल जाएगा, आप अपना होमवर्क्स करके उसकी इमेज सेलेक्ट करके खींच करके अपने फोन से आप डायरेक्ट यहाँ से अपलोड कर सकते हैं अपने होमवर्क, मल्टीपल फाइल्स भी कर सकते हैं और सिंगल फाइल तो कर ही सकते हैं। और कोई इशू पेरेंट्स का रिगार्डिंग द मोबाइल ऐप, कोई पेरेंट? हेलो यस सर, यस यस ऑडिबल है आप? हाँ बताइए, ऑडिबल है, ऑडिबल आ रही है आपकी आवाज? आवाज आ रहा है ना सर? हाँ आ रहा है, आ रहा है सर। माय प्रोफाइल में क्लिक करके जैसे अभी फादर मदर का नंबर को किसे करना है, बोला चेंज किसे करना है सर? चेंज मैम मोबाइल ऐप से नहीं होगा, ये आपको ब्राउजर से लॉगिन करना पड़ेगा, यानी आपको लैपटॉप या डेस्कटॉप या फिर आप फोन पे ही गूगल क्रोम खोल करके लॉगिन करिए और वहां से आपको माय उसमें प्रोफाइल में, मैं दोबारा से एक बार शो कर देता हूँ, दोबारा शो कर देता हूँ। रिकॉर्डिंग दी सर? ठीक है, ये है आपका ब्राउजर वर्जन लॉगिन करने के बाद, यूजर आईडी पासवर्ड एंटर करने के बाद इसमें एक माय प्रोफाइल में आपको एक माय प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, स्टूडेंट की यहाँ पे माय प्रोफाइल पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर एक माय प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, जैसे ही आप माय प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे ये इस विंडो पे लेके जाएगा और यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है फादर मदर और एड्रेस की डिटेल्स को एडिट करने का, बट दिस इज ओनली जस्ट फॉर द फ्यू डेज, आपको ये कुछ ही दिन के अंदर कंप्लीट करना है, इसके बाद ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, स्कूल इसको बंद कर सकता है। सो आपको एडिट पे क्लिक करना है और आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है, ये डिटेल्स आपको एंटर करनी है, आप कर सकते हैं, अदरवाइज अगर सिर्फ नंबर ही अपडेट करना है तो आप नंबर अपडेट करके ऊपर एक अपडेट का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, इस पे आप क्लिक कर सकते हैं
सेम एज लाइक फिर आप मदर के लिए कर सकते हैं, आपने मदर के लिए किया एज लाइक, जैसे अभी इसी स्टूडेंट का हम केस लेते हैं तो यहाँ पे फादर और मदर मोबाइल सेम डाला हुआ है, जबकि एग्जैक्टली ऐसा होगा नहीं। सो यहाँ पर आपको अपने नंबर को अपडेट करना है और बस इसको अपडेट कर देना है। ये प्रोविजन मोबाइल ऐप पर नहीं दिया हुआ, ये सिर्फ लैपटॉप पे ब्राउजर वर्जन पे ऑप्शन अवेलेबल है। अच्छा, इसको कंप्लीट बैक जाने का ब्राउजर ऑप्शन में जाना पड़ेगा, इसको अपडेट करने के लिए आपको ब्राउजर ऑप्शन यूज करना है बस। बाकी जो आपकी रेगुलर वर्किंग है स्टूडेंट की, लाइक दी होमवर्क, टाइम टेबल, सिलेबस, फीस, ये सब कुछ आपको मोबाइल ऐप में मिलता है, बट ये बहुत रेयर यूज होता है, इसलिए इसे सिर्फ डेस्कटॉप वर्जन पे दिया हुआ है। आप फोन से भी कर सकते हैं बट आपको फोन पे भी क्रोम से लॉग इन करना पड़ेगा। क्रोम से लॉग इन करना पड़ेगा। तो एनी अदर पेरेंट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी रिगार्डिंग मोबाइल ऐप और हेलो सर, हेलो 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 यस सर, ये मेरा एक लॉकिंग करने के लिए हम कोशिश किया था लेकिन इनकरेक्ट यूजर क्रेडेंशियल करके आ रहा है। इनकरेक्ट यूजर क्रेडेंशियल आ रहा है स्टूडेंट का जो यूजर क्रेडेंशियल, हाँ यूजर का जो पासवर्ड है वो सारा कैपिटल में डलेगा, सब कैपिटल में डालना पड़ेगा। हाँ सारा कैपिटल में ही डालना है। अगर लाल के एक बार चेक करिए, अगर लॉगिन नहीं होता है तो आप एक बार टीचर के पास भी जा सकते हैं, वो एक नया पासवर्ड आपको जनरेट करके दे देंगे। थैंक यू सो मच। ओके तो यार देखे ना हमरा इसने हमने झुक गई को था सर। कोई और इशू पेरेंट्स का, कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन? जब आप लोग यहाँ पे अपनी फील्ड्स को अपडेट करेंगे तो इतना आपको ध्यान रखना है कि जो फील्ड्स दी भी हैं सिर्फ इसी में आप चेंजेस कर सकते हैं। फादर नेम, मदर नेम, स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ, ये थोड़ा कॉन्फिडेंशियल है, ये आपको स्कूल में कांटेक्ट करके ही चेंज करानी पड़ेंगी। तो ये जो सिर्फ मोबाइल नंबर, डेजिग्नेशन, ऑर्गेनाइजेशन, ये चीजें चेंज होती भी रहती हैं। मोबाइल नंबर आज कुछ है कल को कुछ हो सकता है, बट डेट ऑफ बर्थ के साथ ऐसा नहीं है, वो एक ही बार है, एक ही होगी और लाइफ टाइम एक ही रहेगी। तो इसलिए ये फील्ड यहाँ पे दी हुई है, तो जो फील्ड दी हुई है वो यही चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कुछ चेंज कराना है तो यू हैव टू कॉन्टेक्ट स्कूल। हेलो सर, हेलो सर, नेट ये नेट ठीक नहीं है ना, क्लियर से नहीं सुना सर। आप वो मोबाइल चेंज करने वाला को कैसे करेगा सर? मोबाइल मेरा वाट का ना, मेरा वाट का दोनों उसका पापा का नंबर कोई डाल दिया, मेरा डाला ही नहीं सर। ठीक है मैम, कोई इशू नहीं है। अगर नेटवर्क का इशू है तो इसकी वीडियो बन रही है, वीडियो आपको शेयर कर दी जाएगी और मैं उसमें पहले ही बता चुका हूँ। इनकरेक्ट, जिन पेरेंट्स की क्वेरी रिजॉल्व हो गई है वो म्यूट पे रहें। बाकी आपको डैशबोर्ड पे माय प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है, एक मिनट दीजिए सर। माय प्रोफाइल में एक माय प्रोफाइल अगेन आपको एक ऑप्शन मिलता है सर, एक मिनट दीजिएगा, मैं एक मिनट में क्वेरी लेता हूँ आपकी। और यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है अपनी डिटेल्स को चेंज करने का, जो डिटेल्स दी हुई है वही चेंज कर सकते हैं, बाकी कुछ और चेंज नहीं कर सकते। सो मोबाइल और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब चेंज कर सकते हैं। जिनको पहुंच रहा है ये चीज वो ठीक है, अदरवाइज ये वीडियो शेयर होगी, इसमें मैं 3-4 बार ये बता चुका हूँ, आप चेक कर सकते हैं, उसके बाद आप चेंजेस कर सकते हैं। यस सर, आप कुछ पूछ रहे थे? यस सर, हेलो सर। यस सर, हेलो सर, हेलो। हाँ, ये लॉगिन करने से इनकरेक्ट दिखा रहा है, तो पासवर्ड दो, यूजर आईडी दो। एक बार अपने क्लास टीचर से आप डिस्कस कर लीजिएगा, वो नया पासवर्ड आपको रिसेट करके मिल जाएगा। हाँ मैं सर, हेलो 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 सर, आप कैंड रिपीट करेगा ये होमवर्क जो ये हम लोग ये अपलोड करने के लिए ना?
हाँ ये नेक्स्ट नेक्स्ट वीक में जहाँ पर आपको भी होमवर्क शो हो रहा है इसके पॉपअप में शो करेगा क्या क्या है? नहीं कोई पॉपअप नहीं आएगा आपको होमवर्क में ही जहाँ पर आपको जब आप होमवर्क को व्यू करेंगे वहीं पर ही एक डाउनलोड का ऑप्शन आएगा आता है वो अभी भी आ रहा है और एक अपलोड का ऑप्शन ऐड हो जाएगा वहां पर होमवर्क होमवर्क मतलब इसमें कहां में हेलो सर यस सर हेलो सर यस सर पूछिए प्रोफाइल बदल सकता है नंबर हेलो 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 सर हेलो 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 सर हेलो यस सर आ रही है बात बोलिए हेलो सर स्टूडेंट का अकाउंट्स और पेरेंट्स का अकाउंट दोनों खोलना है क्या नहीं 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 आपको सिर्फ एक ही यूजर आईडी पासवर्ड मिला होगा वो पेरेंट अकाउंट ही है स्टूडेंट का अकाउंट की कोई नीड नहीं है पेरेंट अकाउंट में ही सब कुछ होता है ओके तो वो जो भी स्कूल से हम लोगों को पासवर्ड जो मिला है वो पेरेंट आईडी मिला है वो पेरेंट अकाउंट हां पेरेंट अकाउंट का ही है सारी इंफॉर्मेशन आपको उसी में मिलेगी ओके ओके हेलो हेलो सर ये यूजर आईडी क्या क्या डाल के कोई भी मोबाइल में वो कर सकता है ना जो नंबर वो क्या होगा नंबर उधर में जब नहीं किया होने से बचेगा ना सर एग्जैक्टली आप ये एक ईमेल आईडी की तरह है इसको आप कहीं पर भी लॉगिन कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि आपने जो वहां पे स्कूल में फादर नंबर मोबाइल नंबर एंटर कराया है उसी पे ही आप उसी मोबाइल नंबर पे आप उसको यूज कर सकते हैं ये आप किसी भी फोन में डाउनलोड करके आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड एंटर करके लॉगिन कर सकते हैं वो ये आप ये कहता है यूआरएल नंबर डाल के वो पहले यूआरएल डालना है हां पहले डाउनलोड यूज कर सकते हैं सर एग्जैक्टली ये यूआरएल हां ओके थैंक यू सर हेलो एक्सक्यूज मी सर हेलो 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 सर यस सर सर ये आपका ये फोन नंबर को एडिटिंग करने के लिए मोबाइल यूजर में तो पॉसिबल नहीं है सर ना नहीं मोबाइल से पॉसिबल है बस मोबाइल से भी आपको गूगल क्रोम से ही करना पड़ेगा नहीं एक्चुअली मैं मेरा ये स्टूडेंट का जो ये नंबर जो एक्सचेंज हो गया जो फादर का नंबर जो है वो मदर में चला गया जो मदर का नंबर जो है फादर में चला गया तो आप सर मोबाइल से भी कर सकते हैं बट मोबाइल से आपको मोबाइल ऐप ओपन नहीं करनी है आपको गूगल क्रोम खोलना है उसमें यूआरएल डालिए अच्छा अच्छा यूआरएल डालने के बाद आपको वही ईआरपी लॉगिन का ऑप्शन आएगा और उस पे क्लिक करके यूजर आईडी पासवर्ड डालिए सेम जैसा ये डैशबोर्ड यहाँ खुला हुआ है अभी ब्राउजर बंद ऐसा ही खुलेगा वही माई प्रोफाइल में जाके आपको चेक अच्छा अच्छा और ये सर डेस्कटॉप वर्जन और लैपटॉप वर्जन और मोबाइल वर्जन सब तो इक्विवेलेंट है ना इक्विवेलेंट है इंटरफेस चेंज है मतलब जो आपको प्रीव्यू जो आपको दिखता है उसमें चेंजेस हो सकते हैं फीचर्स सारे सेम है अच्छा अच्छा ओके ओके देन ओके थैंक यू हेलो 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 यस सर यस ओके ना यूआरएल डालने के बाद में ये ऑप्शन दो तो ऑप्शन आता है ना उसमें आईडी और पासवर्ड आप उसको चेट बॉक्स में फिर से डाल दीजिए नहीं यूजर आईडी पासवर्ड मैम सबका डिफरेंट है हर स्टूडेंट का यूजर आईडी पासवर्ड अलग है अगर आपको स्कूल से यूजर आईडी पासवर्ड नहीं मिला है तो आप एक बार अपनी क्लास टीचर से डिस्कस कर लीजिएगा वो आपको दे देंगे सबसे पहले तो कैंपस की और मेनवाइल में किंदो नहीं अभी आपने यूआरएल एंटर कर दिया है अगर URL एंटर नहीं किया है तो URL मैंने चैट बॉक्स में छोड़ दिया है वो आप वहां से ले सकते हैं ऐसे होगा पेरेंट्स
when you are asking any question, you be a little more louder, clearer, so that everybody can follow. Your question also can be somebody else's insight. Okay, but once your question is over, please mute your microphone. Your background voice is also disturbing others. So please mute yourself after you ask your query. Okay, and don't worry about sir is repeating the same thing again and again. This entire meeting is being recorded. Hum ye meeting pura ko record kar raha hai. Uske baad mein jab sir mujhe ye video de dega, hum aapka WhatsApp block mein laga denge. Aap aur ek bar आराम से बैठ करके आप सब कुछ देख सकता है और अंडरस्टैंड भी कर सकता है. और यूजर आईडी पासवर्ड का बारे में आई एम रिपीटेडली टेलिंग म्यूट योरसेल्फ, म्यूट योरसेल्फ. सर सर प्लीज म्यूट द पेरेंट्स एंड गिव मी परमिशन बट म्यूट एवरीबडी. सिस्टर नाउ यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ. ओके. So parents, again and again you are asking for user ID and password. That means you are not at all keeping in touch with the school. Yesterday I told you, I informed everybody to the class teachers, I'm going to give the username and password. You have to be part of any one of the school WhatsApp group, that is HCS, block 1 or block 2 or 3, 4, 5. Don't be part of all the 5. Same message only. Ek hi message sab group mein aapko aayega. इसलिए आप एक ही ग्रुप में रहना चाहिए. और हर हर क्लासेस के लिए एक एक टू व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें आपका सब्जेक्ट टीचर्स ऐड किया हुआ है. और जितना भी हमारा इंफॉर्मेशन है वो आपका आपका तक हमारा सब्जेक्ट टीचर्स और क्लास टीचर्स पहुंचा देगा. और सब बच्चा का यूजर नेम पासवर्ड खाली स्कूल व्हाट्सएप ग्रुप में आगे भी पोस्ट किया है और रीपोस्ट कल किया है. वो सबको आप प्लीज थोड़ा अटेंशन दे दीजिए. ऐसे वाला मीटिंग में बार बार यूजर नेम पासवर्ड का बारे में पूछने से ये सर लोग भी आपको हेल्प नहीं कर पाएंगे. सब बच्चों का यूजर नेम पासवर्ड आपको जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिया है उसमें ऑलरेडी एसएमएस में भेजा गया है. ऑलरेडी इट हैज बीन सेंड. इफ यू से दैट यू हैवंट रिसीव्ड, इट्स ओके. योर चिल्ड्रन आर पार्ट ऑफ व्हाट्सएप ग्रुप. वो व्हाट्सएप ग्रुप में देख लीजिए, ब्लॉक में नहीं है, क्लास व्हाट्सएप ग्रुप है. क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3 बोल के हर क्लासेस के लिए एक ही एक ग्रुप है. सब्जेक्ट वाइज नहीं है, सिर्फ एक ग्रुप है. वो ग्रुप में आपका क्लास टीचर आपको यूजर नेम और पासवर्ड ऑलरेडी लगा चुका है, आप देख लीजिए. उसके बाद में आपको लॉगिन करने के लिए कोई प्रॉब्लम है आप पेरेंट हेल्प डेस्क में पूछ सकता है. ठीक है, तो यूआरएल एड्रेस यूजर नेम और पासवर्ड को अच्छा से एक बड़ा पेपर में लिख के कहीं पर घर में आप पेस्ट करके रख दीजिए. क्योंकि हर रोज मुझे पेरेंट मैसेज करता है, फोन डैमेज हो गया, फोन फॉर्मेट गया है, यूआरएल एड्रेस मालूम नहीं है, यूजर नेम मालूम नहीं है, पासवर्ड मालूम नहीं है. आप भी मुझे मैनेजमेंट को समझना चाहिए. हर पेरेंट को हर जगह पे हर टाइम पे हम यूजर नेम पासवर्ड देने नहीं सकेगा, इसलिए कॉमन में दिया है और आप अच्छा से संभाल के रखना है. ठीक है, थैंक यू. पेरेंट्स, एक पॉइंट मैं ऐड करना चाहती हूँ. जैसे आप हमारा एप्लीकेशन अगर डाउनलोड करते मोबाइल ऐप में और इफ अगर आपको अपना यूआरएल नहीं भी पता है तो भी वहाँ पे नीड हेल्प का ऑप्शन आप यूज कर सकते हैं, उसके थ्रू आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं. एंड एक चीज और है कि हमारे पेरेंट हेल्प डेस्क में कभी कभी कॉल्स बिजी जाती है, तो प्लीज बी डोंट पैनिक. हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगी. आप अगर हमें मेल करेंगे या नीड हेल्प का ऑप्शन यूज करेंगे तो हमारी पेरेंट हेल्प डेस्क टीम आपको श्योरली कांटेक्ट करेगी. तो अगर नंबर नहीं लगता है तो आप पैनिक मत कीजिएगा, आपकी क्वेरी रिजॉल्व हो जाएगी. थैंक यू. हेलो सर हेलो. यस मैम, यू आर ऑडिबल, प्लीज. ओके. हाँ, आपकी सिस्टर ने बताया कि हर क्लास का ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप किया है बोल के, क्लास 1, क्लास 2 ऐसा है. तो अभी तक तो होली क्रॉस का जो कॉमन व्हाट्सएप ग्रुप है तो सेपरेटली अभी तक मेरा नंबर 8 नहीं हुआ है. तो क्लास 1 का सेपरेट अभी कर चुका है क्या ना? अभी करेगा क्योंकि अभी 7 से आप लोग का क्लासेस हो जाएगा. यही पूछना था.
सिस्टर कैन यू प्लीज टेल इट तसो गंपी का मामी आपका परसों एडमिशन किया है ना एडमिशन करने के बाद में आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी भी तो बनता है मुझे ये नंबर को ये ग्रुप में डाल दीजिए बोल करके क्योंकि पेरेंट्स का आपका नंबर तो हमारा पास है ठीक है लेकिन आप जो नंबर व्हाट्सएप ग्रुप में डालना है आप तो ब्लॉक 5 में रहेगा ही ये आप ब्लॉक 5 में है ऑलरेडी अगर आप सब्जेक्ट में आप क्लास में अगर ऐड नहीं किया है तो आप मुझे रिमाइंडर दे दीजिए ठीक है स्कूल का अंदर में जो भी मैटर्स है वो हम लोग डील करेगा बाद में ठीक है अभी टेक्निकल का जितना भी इश्यू है वो हम लोग सर लोग से थोड़ा सीख लेगा ओके थैंक यू ओके पेरेंट्स अगर आपकी कोई भी क्वेरी लेफ्ट है तो आप प्लीज पूछ लीजिए I think everything is clear to them. If you have explained, you can just sum up and then we can close the meeting. I hope I will be getting the recorded video soon. Sure, sister. We'll give the recorded meeting to you and you just share it to the parents so they can understand more clearly. So, sister, shall we wind up? Or is there anything else? If anything is there, parents will be asking. I think everything is clear. That's why parents are not raising. Okay, sister. So, okay. Thank you, parents. Thank you for the time. This video will be shared to you by the school. We will try to send it to today only. Okay, thank you. Have a good day. Okay, thank you, sister. Thank you, Chagni. Thank you, parents. Okay, thank you, parents. Thank you, sister, for your time. And thank you, parents, for your time. Thank you all. Thank you, sir. Thank you, Ragini. Thank you, parents, for being very patient, cooperative, and present. Okay, thank you, and God bless you all. Thank you, sister.